अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज हमारे पास एक एलसीडी आई है 24 इंच की। ठीक है, उसमें एक फॉल्ट है, वो ये है कि आवाज़ नहीं आ रही है। देखा, मैंने कहा शायद इसके स्पीकर ख़राब होंगे। स्पीकर दूसरे लगा के देखे, नहीं आवाज़ आई। कार्ड की तरफ गया, मैंने कहा शायद कार्ड की आईसी ख़राब होगी। चेक किया, कार्ड की आईसी मुझे सही लगी। ठीक है, उसमें फॉल्ट क्या है कि उसमें वोल्ट कम है। टोटल उस कार्ड के अंदर हमारे कितने वोल्ट आ रहे हैं? 5 वोल्ट। और जबकि हर आदमी को ये पता है कि हमारी एलसीडी के कार्ड में 12 वोल्ट की सप्लाई जाती है। ठीक है, जब मैंने इसको चेक किया, देखा तो 12 वोल्ट की सप्लाई इसमें जा ही नहीं रही, उसमें 5 वोल्ट की सप्लाई जा रही है और 5 वोल्ट के ऊपर पूरा कार्ड वर्क कर रहा है। ठीक है दोस्तों, छानबीन करते हुए पता चला कि जो सिर्फ 12 वोल्ट हैं वो साउंड कार्ड पे, साउंड वाली आईसी पे जाते हैं। बाकी जो पूरा का पूरा कार्ड है वो हमारा 5 वोल्ट पे वर्क करता है। ठीक है, तो जिन दोस्तों को इस चीज़ के बारे में इल्म नहीं है, मैं सिर्फ उनको बताना चाहता हूँ कि जो हमारा एलसीडी का कार्ड होता है, ये वाला ये जो है 5 वोल्ट पे ही वर्क करता है। 12 वोल्ट जो इसमें सप्लाई जाती है वो इसमें एक आगे आईसी लगी हुई होती है। आईसी की मदद से 5 वोल्ट निकलते हैं जो कि हमारे सिस्टम को ऑन करते हैं, और जो 12 वोल्ट होते हैं वो सिर्फ इसके साउंड वाली आईसी को चाहिए होते हैं। ठीक है, और इस दौरान हमारी साउंड वाली आईसी पे सिर्फ 5 वोल्ट ही सप्लाई। तो इसमें जो फॉल्ट था वो हमारे कार्ड में नहीं था, हमारे स्पीकरों में नहीं था, वो फॉल्ट हमारा था सप्लाई में। ठीक है, और ये देखें यहाँ पे किसी ने इसमें 5 वोल्ट जो है वो डायरेक्ट जंपर करके दिए हुए। ठीक है, सिर्फ कार्ड को ऑन करने के लिए ये 5 वोल्ट की तार लगी हुई है। ठीक है, ये जैक के ऊपर जंपर गए हुए। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे किया। ये देखें, ये हमारे आम तौर पे जो कार्ड में सप्लाई का जैक होता है वो ये वाला होता है, जिसमें हमारा ये ग्राउंड हो गया, ये एबीएस की लाइट का हो गया, और ये 12 वोल्ट हो गया। ठीक है, और ये इसमें 5 वोल्ट का अलग से जैक लगाया हुआ है। सही है, ये उस दौरान लगाया जाता है जब इसकी यहाँ पे जो सप्लाई वाली आईसी है ये ख़राब हो जाती है 5 वोल्ट वाली। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये यहाँ पे लगी हुई होती है आईसी 5 वोल्ट की, जो 12 वोल्ट लेके आगे 5 वोल्ट क्रॉस करती है। इसकी वो आईसी ख़राब हो जाती है, इस वजह से ये जैक यहाँ पे जंपर किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो अब 12 वोल्ट की जो सप्लाई है वो तो हमें इस कार्ड में मिल ही नहीं रही। ठीक है, अगर 12 वोल्ट की सप्लाई नहीं मिलेगी तो हमारी आवाज़ नहीं आएगी, और जो भी बंदा इसको देखेगा, चेक करेगा, वो यही बोलेगा या तो इसके स्पीकर ख़राब है, या तो ये कार्ड ख़राब है, या इसकी साउंड वाली आईसी ख़राब है। ठीक है, जब इसके वोल्ट चेक किए जाएंगे तब पता चलेगा कि इसमें पावर सप्लाई का इशू है। ठीक है, मैं आपको प्लग लगा के ऑन करके भी दिखा देता हूँ कि सेट हमारा बिल्कुल ऑन है। ये स्टैंड बाय की लाइट आ गई इसकी। हमने सेट को ऑन किया, सेट ऑन हुआ। ये देखें, एलसीडी बिल्कुल ओके चल रही है। अभी हम इसमें केबल लगाएंगे। ये देखिए, ये चल रहा है, स्पीकर का जैक लगा हुआ है लेकिन आवाज़ नहीं है। ठीक है दोस्तों, अभी मैं आपको इसकी सप्लाई चेक करवाता हूँ कि इसमें सप्लाई कितनी आ रही है। दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि इसके वोल्ट 5 वोल्ट। ठीक है दोस्तों, इधर कार्ड के ऊपर देखें और इधर देखें, 5 वोल्ट हमारी सप्लाई आ रही है इसमें। ठीक है, जहाँ पे हमें 12 वोल्ट सप्लाई मिलनी चाहिए। इसी वजह से दोस्तों इसकी आवाज़ नहीं आ रही है। ठीक है, अभी मैं इसके कार्ड का करूँगा साइड पे, और मैं अभी इसकी सप्लाई पे काम करूँगा। देखते हैं कि इसकी सप्लाई में फॉल्ट है और ये सप्लाई कम क्यों दे रही है। दोस्तों इसकी सप्लाई मैंने निकाल ली है बाहर, और अभी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि जिस भी बंदे ने इस एलसीडी के ऊपर काम किया है, क्या ही बात है इस बंदे की, कि आप ये देखें, ये है हमारे 5 वोल्ट का। ठीक है, नीचे स्विच, यहाँ से हमारे 5 वोल्ट की सप्लाई आ रही है, ये डायरेक्ट यहाँ से। ठीक है, और यहाँ से फिर होती हुई ये नीचे एक कॉइल लगी हुई है। ठीक है, इस कॉइल से यहाँ से ये 5 वोल्ट की सप्लाई जंपर हुई इधर,
इस कॉइल से इधर, और फिर ये आगे 5 वोल्ट। यानी उसने यहाँ पे भी ये 5 वोल्ट का पॉइंट दे दिया है, ठीक है, ये 5 वोल्ट का पॉइंट दे दिया है, और यहाँ से फिर ये आगे रेड वाला ये भी 5 वोल्ट का ही पॉइंट दे दिए, जबकि उसको रेड वाली वायर 12 वोल्ट पे लगानी चाहिए थी, ठीक है। तो ये हमारे किसी टेक्नीशियन भाई का ही काम है जिसने भी किया है। यहाँ से हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कहीं से चेक होकर आया है पीस, ठीक है दोस्तों। अभी हम इसमें ये देखें, ये हमारा 12 वोल्ट का पॉइंट जो है वो नीचे से बना हुआ है, यहाँ से ये डायोड लगा के और ये कैपेसिटर लगा के, ठीक है, 12 वोल्ट का पॉइंट इसका यहाँ पे बना हुआ है। तो अभी हम यहाँ पे देखते हैं कि इसकी कितनी सप्लाई आ रही है, और फिर आपको चेक भी करवाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, सेट हमारा स्टैंड वाइपर है, और ये हमने मीटर के ऊपर चेक किया तो यहाँ पे हमारे 17 वोल्ट आ रहे हैं इसी डायोड के ऊपर। ये देखिए, ये जो डायोड अलग से लगा हुआ था इसके ऊपर हमारे 17 वोल्ट आ रहे हैं, ये मीटर पे भी आप देख सकते हैं। और अभी जो हमारा रेड वाला वायर था, ये जो कार्ड का है, ठीक है, इसको हम लगाएंगे इसके ऊपर, और फिर आपको इसकी आवाज़ चेक करवाते हैं। दोस्तों ये रेड वायर मैंने यहाँ पे लगा दिया इसके, ठीक है, और अभी हम जो है यहाँ पे इसको प्लग करेंगे। सेट हमारा स्टैंड वाइपर आ गया, ठीक है, इसको हम ऑन करते हैं, ठीक है। अभी चेक करते हैं कि इसमें आवाज़ आ रहा है कि नहीं आ रहा। ये आप सुन सकते हैं कि आवाज़ आ रही है इसकी। ठीक है दोस्तों, आवाज़ इसकी आ गई है। इसमें यह फॉल्ट था दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलेंगे एक और वीडियो के साथ।